उत्तर प्रदेश में कोडेन मिक्स कफ सिरप पर सियासत गर्मा गई है। उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव ने इस मुद्दे पर सरकार पर निशाना साधते हुए लोगों से कफ सिरप से ही दूर रहने की अपील कर दी। दरअसल इस मामले की जांच यूपी के कई जिलों से होती हुई आजमगढ़ तक पहुंची तो अखिलेश यादव से इस पर सवाल किया गया, जिस पर अखिलेश ने लोगों को एक अलग ही सलाह दे दी। मैं आपसे कहूंगा, अगर खांसी हो तो जो देसी दवा है ना, गुड़, सौंठ या अदरक या लौंग, काली मिर्च, उसका इस्तेमाल कर लेना जी। लेकिन बीजेपी की सरकार में ये जो आ रही है कफ सिरप जी, इससे बचना जी। इसलिए बचना कि कुछ लोग इसमें मुनाफा कमा रहे हैं। अभी तो स्कीम चल रही थी 1 डिस्ट्रिक्ट 1 माफिया जी। ये ODOP नहीं है, ODOM है ये, 1 डिस्ट्रिक्ट 1 माफिया। अभी तो हम लोगों ने खोजबीन करके जी भारतीय जनता पार्टी के भाजपा माफिया जीवी के सहारे और इनके संगी साथी मिलकर के ये जो बड़ा काम कर रहे थे और हमें आपको बदनाम करते थे, सच्चाई तो ये है कि महागुंडा राज चल रहा है इस समय। ये जो गुंडा राज वो बदनाम करते थे, अगर इस सरकार में देखोगे तो महागुंडा राज चल रहा है। और ODOP नहीं, जो हमें आपको सबको कहते थे 1 डिस्ट्रिक्ट 1 माफिया, जब से माफियाओं की सूची निकाली है हम लोगों ने जानकारी कर करके कि 1 डिस्ट्रिक्ट 1 माफिया ODOM, ये बीजेपी के इसका खुलासा हम लोग इसी तरह करते रहेंगे। इनकी जो हेरा फेरी है, पोल पट्टी, हम लोग इसी तरह खोलते रहेंगे। सर, जयवीर सिंह मंत्री है, उन्होंने कहा है कि अखिलेश यादव बूढ़े हो जाएंगे तो भी सत्ता में नहीं आ पाएंगे। कौन बोल रहा है ये बात? जयवीर सिंह मंत्री। सर, संचार उनकी उम्र कितनी है? नीचे देखिए, जवानी और बुढ़ापा कुछ नहीं होता। कुछ लोग जवानी में ही बूढ़े दिखने लगते हैं और कुछ लोग आप देखते होंगे बूढ़े होने के बाद भी जवान दिखते हैं। इन बातों में मत उलझिए, इन बातों में मत उलझिए, क्योंकि इन्हें कफ सिरप का जवाब नहीं देना है। कफ सिरप में फंस गए हैं, कभी गांजा में फंस जाते हैं ये लोग। आप जानकारी करना, कोई डिस्ट्रिक्ट नहीं बचा ठीक है जहाँ गांजा न पकड़ा जाता हो। कभी 5 किलो, कभी 10 किलो, कभी 20 किलो, कभी 15 लाख का, कभी 30 लाख का गांजा। अब देखिए गांजा कम पड़ रहा है, अब कफ सिरप चल रहा है। सुनने में आया खांसी से ज्यादा ये नशे में इस्तेमाल हो रहा था जी। अगर नशे में इस्तेमाल हो रहा था तो कौन लोग जिम्मेदार हैं? ये कफ सिरप को बिकवाने में कौन जिम्मेदार है? सर, संचार ऐप का विरोध हो रहा है सर, गांजा पकड़ा जा रहा है जी। संचार ऐप का विरोध हो रहा है सर। आज प्रियंका गांधी जी ने भी लोकसभा में कहा कि ये निष्ठा का उल्लंघन। आपको बता दें, मध्य प्रदेश में बच्चों की मौत के बाद शुरू हुई जांच यूपी में 2000 करोड़ रुपए की कफ सिरप तस्करी नेटवर्क तक पहुंच चुकी है, जिसमें शुभम जायसवाल, अमित सिंह टाटा और आलोक सिंह प्रमुख आरोपियों में शामिल बताए जा रहे हैं। बता दें, यूपी में जो कफ सिरप पकड़ी गई उसमें कोडीन की मात्रा अधिक पाई गई, इसीलिए उसे कोडेन मिक्स कफ सिरप कहा गया, जो अक्सर नशे के लिए इस्तेमाल की जाती थी। अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाएं, और Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।